हाय गाइस, सो सैटरडे है आज और मैं उठी हूँ 12 बजे। मेरी हालत से लग भी रहा होगा। एंड मौसम दिखाते हैं आपको। कल रात से यहाँ बारिश हो रही है गुड़गांव में और कपड़े वैसे के वैसे ही गीले हैं। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि कुछ दिन में क्या होने वाला है, क्या लग रहा है। मुझे लग रहा है आज कुछ स्पेशल होगा या कुछ तो होगा, पता नहीं। बट अभी दिन की शुरुआत करने के लिए हमने सोचा कि वाई नॉट टू क्लीन आवर वार्डरोब्स। तो सैटरडे में आपको कुछ समझ ना आ रहा हो क्या करें, बाहर नहीं जा सकते, बारिश का मौसम है, तो सफाई कर लो यार। तो ये कपड़े मैं अपने समेटते हुए, और ये देख सकते हैं ये सिर्फ मेरे घर के कपड़े हैं, और जिसमें भी मैं कहती हूँ आज कुछ समझ नहीं आ रहा पहनने को क्या है, जो हर एक लड़की की प्रॉब्लम है। राइट श्वेता? और ये भी मेरी हेल्प कर रही है अब। तो आज हम अपना रूम ठीक करेंगे। सैटरडे तो 5:30 बज चुके हैं। बस आज किया क्या है, कबर्ड क्लीनिंग, सफाई, ये वो यही हुआ है। बारिश लगातार चल रही है, तो इससे सही बता रही हूँ, इससे अच्छा टाइम पास नहीं है। बहुत बहुत अच्छा फील होता है, बहुत पॉजिटिव फील होता है। अपने घर की सफाई में लग जाओ। और अभी पूरी शाम रात बची है। क्या एक्साइटिंग है आज, लग रहा है कुछ एक्साइटिंग है, कुछ डिफरेंट होगा, बट लेट्स सी। ओके, सो अब शाम में बारिश के मौसम में बैठे बैठे कुछ नहीं समझ आया, तो चलो चाय बिस्किट नमकीन ही खा लेते हैं। सो ये अभी भी नहीं पता वो क्या एक्साइटिंग है जो एक्चुअली मैं सोच रही हूँ सुबह से कुछ तो है आज डिफरेंट होगा। फिलहाल चाय के मज़े ले रही हूँ मैं। सो अब फाइनली शाम में मैं तैयार हो गई हूँ। तैयार क्या मतलब, वॉक करने के लिए रेडी। एक फ्रेंड आया है मिलने, अब इंट्रोड्यूस करूँगी वीडियो में, और देखते हैं क्या एक्साइटिंग होने वाला है। सीम्स लाइक कुछ तो एक्साइटिंग होगा, या बक्कर जो हम करेंगे वो बहुत एक्साइटिंग होने वाली है, या आई डोंट नो, लेट्स सी। तो टहलते टहलते हम गन्ने का जूस पीने आ गए हैं। ओके, सो हाय, फाइनली मैं आई एम मीटिंग माय फ्रेंड कोरे। हाय प्लीज माय फॉलोअर्स। Hi all. So I met him in my Tosh trip, and he is currently living in Vrindavan, and we are going to have some chit chat about our own spiritual journey. So yeah, maybe I will record what we are talking, but maybe not. So okay, for now, bye. So me, my sis, and my friend are sitting under this tree, and it's been almost, I guess, 2-3 hours, and we had so many spiritual talks about like our journey, and हमने मेडिटेशन भी किया यहाँ पे बैठ के, एंड इट फेल्ट सो नाइस इन दिस वेदर। यू कैन सी सच अ calming energy with lot of like trees, greenery, right? So yeah, it's feeling a lot of peace being here at this place now and enjoying the drizzling. I mean, हल्की हल्की बारिश हो रही है, and we are enjoying this rain, this weather, and just talking such, it's like a productive talk, being in higher consciousness, and it's like transmission of good knowledge, wisdom to each other, learning so much from each other. Yeah, so we are done for the day. We had a nice conversation. Corey, do you have any message? What message? Yeah, there is no goal, there is no message, there's nothing actually. There is nothing. The mind isn't real. Okay, mind isn't real, and it's a deep thing. If you understand, you understand. Yes, Shweta, any message? exactly. Mind is everything. Mind is everything? It is how you think, how you feel. Okay. So she had some other perception, but it's also nice. So, okay, this was my Saturday. It was really peaceful and nice. I already, sense that something will happen today, and it was a nice evening with Corey and Shweta. Yes. Okay, good night. Bye-bye.